इस वक्त आप जो रूपरवर पैगाम सुनने को हैं वो ग्रेस असेंबलीज ऑफ पाकिस्तान के बानी और सीनियर पास्टर नईम प्रसाद आप तक पहुंचाएंगे। ये पैगाम आपकी जिंदगी, रवैये और हालात को यकसर तब्दील कर देगा। इस पैगाम को सुनने के बाद आप पहले जैसे नहीं रहेंगे। आपके शख्सी, खानदानी और क्लीसियाई रवैये बदल जाएंगे। खुदावंद आपको बरकत दे। خداوند آسمانی باپ رب الفوج آسمان اور زمین کے مالک اور خالق ہم اپنے آپ کو ایک بار پھر سے تیرے قدموں میں جھکا دیتے ہیں تجھے مبارک کہتے ہیں تو جو عظیم ہے تو الفا اور امیگا اور لا تبدیل خدا ہے تو اول اور تو آخر ہے تو ایمانوئل تو ذبح کیا ہوا بلا تو ابتدا تو انتہا تو اصلی ابدی ہے خداوند تو ہمارا نجات دہندہ ہے تو ہمارا شافی ہے ہم سب مل کر آج سب تجھے مبارک کہتے ہیں تو جی اٹھا ہے تیری قبر خالی ہے تو خداوند قدرت سے ملبس خدا ہے اور ہم تیرا شکر کرتے ہیں تو ہمارا نجات دہندہ ہے تو ہمارا منجی ہے تو ہمارا شافی ہے چھڑانے والا ہے بچانے والا ہے سنبھالنے والا ہے قادر مطلق خدا ہے ہم سب تجھے مبارک کہتے ہیں اور آج تیری ساری کلیسیا کے لیے برکت نازل ہو تیرا بڑا قادر ہاتھ ہم سب کی زندگیوں پر ٹھہرا رہے اور آج ایک بار پھر سے ہم تیری آواز کو سنیں اور روح القدس کے وسیلہ سے تو ہم سے بول تو ہم سے کلام کر میری بیٹی میری آواز سنتی ہیں اور میں ان کو نام بنا جانتا ہوں آج تو اپنے بچوں کا نام لے کر ان کو پکار تسلی دے امید دے دعاؤں کا جواب دے معجزات دے برکت دے اور اپنے بڑے فضل اور رحم کو ہم سب کی زندگیوں پر انڈیل دے اور انڈیل دے رکھنا ہم آج کی اس اتفاقت اور شراکت کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں اور یسوع مسیح کے نام میں ہم سب کچھ مانگ لیتے ہیں آمین بیٹھے ہوئے دیکھا اور ان کا جو پہلا کوسچن تھا فرشتوں کا مریم مگدلینی کے لیے وہ تیرہویں آیت میں ہے یوحنا 20 باب اس کی تیرہویں آیت انہوں نے اس سے کہا اے عورت تو کیوں روتی ہے اور پھر لیٹر آن جب خداوند یسوع مسیح مریم مگدلینی کو ملتے ہیں 15 آیت میں تو ان کا پھر وہی سوال ہے اے عورت تو کیوں روتی ہے کس کو ڈھونڈتی ہے سو آج کا جو پیغام ہے وہ ان فیکٹس سے ریلیٹڈ ہے جو ہمیں مریم کی زندگی میں نظر آتا ہے یہ جو پیسج ہے ہماری ہیلپ کرتا ہے کہ ہم مریم کی زندگی کو دیکھیں اور نہ صرف ہم مریم مگدلینی کی زندگی کو ہم اس پیسج میں دیکھیں بلکہ ہم اس کو اپنی زندگی کے ساتھ کمپیئر کر سکتے ہیں سو آج کا جو میرا پیغام ہے وہ یہ ہے کہ وی نیڈ اے چینج ہمیں چینج کی ضرورت ہے ہمیں تبدیلی کی ضرورت ہے ہمیں اپنی زندگیوں میں تبدیلی کی ضرورت ہے ہمیں اپنے رویوں میں تبدیلی کی ضرورت ہے ہمیں اپنے سوچوں میں تبدیلی کی ضرورت ہے آج کے چرچ کو ایک بار پھر سے تبدیل ہونے کی ضرورت ہے جیسے مریم مگدلینی کو تبدیل ہونے کی ضرورت ہے تاکہ وہ جی اٹھے یسوع کو دیکھ سکے یسوع مسیح اس کے سامنے موجود ہیں لیکن وہ ان کو پہچان نہیں پا رہے ہیں اس لیے اس کو ایک تبدیلی کی ضرورت ہے سیکنڈ جو آج ہمارے پیغام کا حصہ ہے وہ ہے کہ ہمیں ایک نئے تجربے کی ضرورت ہے پہلی ہماری ضرورت کیا ہے ہمیں تبدیل ہونے کی ضرورت ہے کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ ان کو معجزے کی ضرورت ہے کچھ لوگ سمجھتے ہیں ان کو برکت کی ضرورت ہے کچھ لوگ یہ محسوس کر رہے ہوتے ہیں کہ ان کو بریک تھرو کی ضرورت ہے گرچہ یہ نیڈز آپ کی جگہ پر موجود ہوں گی لیکن جو بیسک فیکٹ ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں آج ایک بار پھر سے بائبل مقدس کے سٹینڈرڈ کے مطابق اپنے آپ کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے اور جو دوسرا ہمارا آج پوائنٹ ہے اسٹڈی کا وہ یہ ہے کہ ہمیں ایک نئے تجربے کی ضرورت ہے ہمیں نئے ایکسپیرینس کی ضرورت ہے مریم مگدلینی کی زندگی میں آلموسٹ سارے ایکسپیرینس موجود تھے
उसकी आपकी जिंदगी में डिलीवरेंस का एक्सपीरियंस मौजूद है। खुदावंद ने उसे बुरी रूह से रिहाई दी। मरियम मगदलीनी की फैमिली में मुर्दे को जिंदा करने का जो मौजजा है वो भी एक्सपीरियंस मौजूद है। मरियम मगदलीनी की जिंदगी में और फैमिली में खुदावंद यीशु मसीह से तालीम लेने का भी एक्सपीरियंस मौजूद है। डिलीवरेंस का भी एक्सपीरियंस है, मौजजात का भी एक्सपीरियंस है। मुर्दों के जिंदा होने का भी एक्सपीरियंस है उसकी फैमिली में। यीशु मसीह से बाइबल स्टडी लेने का भी एक्सपीरियंस है, यीशु मसीह से बरकत लेने का भी एक्सपीरियंस है। लेकिन अभी एक एक्सपीरियंस की एक तजर्बे की उसकी लाइफ में और आज भी हमें उस एक्सपीरियंस की जरूरत है। इन सारी चीजों के बावजूद वो तजर्बा हमारी जिंदगी में होना चाहिए और वो तजर्बा क्या है? यीशु मसीह के जी उठने का एक्सपीरियंस ऑफ रेजरेक्शन। बहुत से लोग जो है वो जी उठने के इस सारे प्रोसेस को समझते हैं। हम मसीही ईमान रखते हैं कि यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठा है और उसकी कब्र खाली है। ईमान अपनी जगह पर मौजूद है, काशफा अपनी जगह पर मौजूद है, नॉलेज इंफॉर्मेशन अपनी जगह पर मौजूद है। लेकिन हमें जिस गहरी बात की जरूरत है वो ये है, हमें इस एक्सपीरियंस की जरूरत है कि यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठा है। हमें उस साक्षात की जरूरत है जिसको हम अपनी जिंदगी में फील कर सके। हमारा यीशु जो है वो जिंदा है। आप अकेले नहीं हैं, यीशु मसीह आपके साथ हैं। और जब मरियम मगदलीनी की जिंदगी में ये एक्सपीरियंस हुआ कि यीशु मसीह के जी उठने के एक्सपीरियंस हुआ, तो मरियम चेंज हो जाती है। अब हमें दो मरियम नजर आती हैं, वन इज द ओल्ड मेरी एंड वन इज द न्यू मेरी। एक पुरानी मरियम है और एक अब नई मरियम मगदलीनी है जो तब्दील हो चुकी है। पहली मरियम हम देखते हैं, उससे दो मरतबा यह सवाल किया गया, ऐ औरत तू क्यों रोती है? क्योंकि उसकी जिंदगी में गर्चे बहुत से रूहानी तजर्बे थे, लेकिन जी उठने का जो एक्सपीरियंस है वो खुदावंद यीशु मसीह का वो उसकी जिंदगी में नहीं। और जब वो एक्सपीरियंस उसकी जिंदगी में आया तो फिर हमें एक नई मरियम को देखते हैं। उसको दोबारा कभी नहीं किसी ने कहा कि आए और क्यों रोते हो, क्योंकि अब जो तजर्बा उसको एक्सपीरियंस हुआ खुदावंद यीशु मसीह के रेजरेक्शन का, वो एक डिफरेंट एक्सपीरियंस था। और ये डिफरेंट एक्सपीरियंस आप जिंदगी के डिफरेंट लेवल पे ले गए। इंसान की जो सोच है या इंसान इस तरह से बनाया गया है कि इंसान की जो सोच है, जो वैल्यू है, जो थिंकिंग है, जो अप्रोच है, वो कब्र तक, वो जमीन तक, वो कब्र तक। और यही मरियम मगदलीनी की सोच थी कि ज्यादा से ज्यादा जो वो कर सकती थी वो कब्र पे जा सकती थी। जो कुछ वो कर सकती थी वो उस बदन के लिए जो उसके पॉइंट ऑफ व्यू के मुताबिक उस कब्र में मौजूद है वो लाश के लिए कुछ कर सकती थी। ये इंसान की निम्न कि वो ज्यादा से ज्यादा कहां तक जाएगा, वो कब्र तक जा सकता है। लेकिन जो खुदा की निमत है, जो खुदा की अप्रोच है, जो खुदा की कैपेसिटी है, वो कब्र से कहीं आगे है। इंसानी लिमिट जो है वो उसे कब्र तक लेके जाती है, लेकिन जो खुदा की लिमिट है वो उस कब्र से भी आगे है। यानी कब्र के बाद जो कुछ होता है और जो कुछ हो सकता है उससे आगे जो है खुदा हमें लेके जा सकता है और जाना चाहता है। और कब्र के बाद क्या होता है? कब्र के बाद क्या है? नेक्स्ट स्टेप क्या हो सकता है हमारी जिंदगी में अगर हम यीशु मसीह पर ईमान रखते हैं तो व्हाट कैन हैपन? रेजरेक्शन। सो आज जो हमारी स्टडी का पॉइंट है दैट इज वी नीड टू चेंज। नंबर दो, हमें एक नए एक्सपीरियंस की जरूरत है। मे बी आपकी में निजात का तजर्बा है, पानी के बपतिस्मे का तजर्बा है, रूह कुदस का तजर्बा है, गैर जुबानों का तजर्बा है, और ये सब अपनी जगह पे बड़ी अच्छी बात है, वैल्यूएबल बात है। लेकिन एक और गहरे एक्सपीरियंस की आपको जरूरत है जो आपकी जिंदगी को हमेशा के लिए चेंज कर सकता है, और वो क्या है? खुदावंद यीशु मसीह की रेजरेक्शन का एक्सपीरियंस। और मैं इसलिए इस आज सादा से मैसेज पे फोकस करना चाहता हूं
اس کی دو ریزنز ہیں. نمبر ون, آج کا جو چرچ ہے, آج کے جو مسیحی لوگ ہیں, دے آر سٹرگلنگ. آپ اپنی زندگی میں, اپنی فیملی لائف میں سٹرگل کر رہے ہیں. You are facing problems and you are struggling. You are facing pain and you are struggling. You are facing failures and you are struggling. آپ سٹرگل کر رہے ہیں جد و جہد میں. اور خداوند کا یہ سوال صرف مریم کے لیے نہیں تھا کہ آیا عورتوں رو رہی ہے یا یتیم روتی ہے, بلکہ ساری انسانیت کے لیے خداوند یسوع مسیح کا یہ سوال تھا. اور یہ سوال ہے کہ آئے دنیا کے لوگوں تم کیوں روتے ہو؟ میں وہ جیو کا یسوع جو موت پہ غالب آیا ہوں, جو قبر پہ غالب آیا ہوں. میں وہ زندگی ہوں جو ہمیشہ جاری رہنے والی زندگی ہے. مجھے ایکسپیرینس کرو اور میرے جی اٹھے بدن کا ایکسپیرینس کرو, میری جی اٹھی زندگی کا ایکسپیرینس. فرسٹلی میسج میں کیوں شیئر کر رہا ہوں؟ بیکاز پیپل آر سٹرگلنگ, پیپل آر بروکن. شکست کا دن ہے, شکست کا روز ہے, شکست کی زندگیوں میں موجود ہیں. پین ہے, ہرٹس ہیں, ڈپریشنز ہیں, ٹیئرز ہیں, فیلنگز ہیں, آنسو ہیں. گرچہ ہیومن سینٹیمنٹس ہیں, ان کی ایک اپنی جگہ ہے, لیکن جو بات ہمیں سمجھ نہیں آ رہی ہے, ہاؤ ٹو اوورکم, غالب کیسے آنا ہے. سو فرسٹلی اس میسج کو میں اس لیے شیئر کر رہا ہوں کہ ہم سٹرگل کر رہے ہیں, چرچ سٹرگلنگ ٹوڈے. اینڈ دا سیکنڈ تھنگ از, آج بہت سے مسیحی خاندان جو ہیں وہ بروکننس میں شیئر کر رہے ہیں. ان کی ازدواج نہیں ہے, ان کی فیملی لائف. بہت سے خاندان ایسے ہیں جو بالکل بریک اپ کی ورڈز پر. وی نو اٹ, ہمیں اس لیے پتا ہے کہ ہم ڈیلی بہت سے کیس ڈیل کرتے ہیں. وی ڈیل وتھ پیپل. اس وقت جو سب سے زیادہ پرابلم ہے وہ فیملی پرابلم, ڈائیورس پرابلم, میرٹل لائف پرابلم. دنیا کی بات نہیں کر رہے ہیں, چرچ کی بات کر رہے ہیں. چرچ کے اندر یہ پرابلم. And many people are thinking, why this happening? ہم چرچ میں بھی جا رہے ہیں, دعا بھی کر رہے ہیں, روزے بھی رکھ رہے ہیں, ہم فلان چیز بھی کر رہے ہیں, بٹ اسٹل ہم ان ایریاز میں کیوں سٹرگل کر رہے ہیں؟ سو دا مین پوائنٹ از, وی نیڈ اے چینج. میبی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ دوسرے کو تبدیل ہونے کی ضرورت ہے. میبی آپ یہ سمجھ رہے ہیں بیوی کو تبدیل ہونے کی ضرورت ہے. بیوی شاید یہ سوچ رہی ہے کہ میرے شوہر ہونے کو تبدیل ہونے کی ضرورت ہے. بٹ دا فیکٹ از کہ آج ہمیں خود پرسنلی تبدیل ہونے کی ضرورت ہے. دوسروں سے ایکسپیکٹ نہ کریں کہ وہ تبدیل ہوں, اپنے اوپر محنت کریں اور اپنے آپ کو تبدیل کریں. جب آپ تبدیل ہوں گے تو میں بھی ایک دم آپ کے حالات تبدیل ہو جائیں گے. بٹ گریجولی آپ سارے چینج کو اپنی فیملی میں آپ ایکسپیرینس کر سکتے ہیں. میں بھی بہت سے لوگوں نے بہت سی دعائیں کی ہیں اپنی فیملیز کے لیے اور وہ ویٹ کر رہے ہیں کہ خدا میرے میرے کرے, لیکن خدا آپ کا ویٹ کر رہا ہے کہ آپ اپنے آپ کو چینج کریں. اگر ہم اس سارے ریزریکشن کے واقعے کو دیکھیں تو خدا ہم یسوع مسیح جی اٹھا ہے, بٹ سٹل ڈارکنیس وہاں پر موجود ہے, ابھی بھی تاریکی موجود ہے. گرچہ یسوع مسیح جو ہے وہ قبر میں سے جی اٹھا, لیکن گریجولی مریم کو یہ مکاشفہ ملتا ہے. دونوں چیزیں سائیڈ بائی سائیڈ کی زندگی میں چل رہی ہیں, ایک پرانا ایکسپیرینس ایک نیا ایکسپیرینس. جب اس نے خداوند یسوع مسیح کی ریزریکٹڈ باڈی کو دیکھا, اس کی زندگی میں چینج آیا, اس کے ایمان میں, اس کی اپروچ میں, اس کی تھنکنگ میں چینج آیا. سو آج ہم تھوڑی دیر کے لیے دو سٹیپس میں یہ دیکھیں گے کہ ہم یہ چینج کیسے اپنے اپنے میں لا سکتے ہیں. نمبر ون, یہ سٹڈی کریں گے آج کیوں لوگ روتے ہیں. وائی پیپل آر ویپنگ ٹو ڈے, وائی پیپل آر ان ٹربل ٹو ڈے. پیپل سے میرا مطلب ہے چرچ
और गर्चे हमें ये जो सोच है ये प्रिंसिपल्स हैं हम दुनिया में भी अप्लाई कर सकते हैं लेकिन हम चर्च पे फोकस करेंगे आज चर्च के लोग जो प्रॉब्लम में हैं क्यों ट्रबल में हैं एंड व्हाई दे आर राइट और आखिर में हम सिंपल सात प्रिंसिपल्स देखेंगे अपनी जिंदगी के लिए अगर हम सात सिंपल असूलों के मुताबिक जिंदगी बसर करेंगे हमारी जिंदगी एक तब्दीलशुदा जिंदगी होगी एक खुशी से भरपूर जिंदगी होगी और एक overcoming life. Hallelujah. So number one, सवाल फरिश्ता ने मरियम मगदलीनी से किया और जो सवाल खुदा ने यीशु मसीह ने मरियम मगदलीनी से किया आज हम सवाल अपने सामने रखते हैं कि आज क्यों जो ईमानदार लोग हैं why they are weeping. Number one, reasons क्या हैं? रोने के या अफसोसदा होने के या गमजदा होने के रीजंस क्या हैं और रीजंस वो मेरे बताने का मकसद ये है कि समटाइम्स हमें खुद भी पता नहीं होता हमारे सारे प्रॉब्लम क्या हैं. नंबर वन, पीपल वीप व्हेन देयर इज लॉस. मरियम क्यों यहाँ पे रो रही है? क्योंकि उनकी लाइफ में एक एक्सपीरियंस है किस चीज का? नुकसान का, लॉस का, कॉलोसल लॉस, ग्रेट लॉस, इररिपेरेबल लॉस, इररिवर्सिबल लॉस, एक बड़े बड़े नुकसान का एक्सपीरियंस मरियम मगदलीनी की जिंदगी में. और जब हम रोने की बात करते हैं तो देयर इज थ्री काइंड ऑफ वीपिंग. तीन किस्म का रोना है. टेक्निकली नंबर वन, व्हेन बॉडी वीप्स, जब बदन जो है वो रोता है उसके रिएक्शन में हम क्या देखते हैं? आंसू. व्हेन बॉडी वीप्स, व्हेन देयर इज पेन इन द बॉडी एंड व्हेन बॉडी वीप्स देयर आर टीयर्स. आंखों में क्या होता है? टीयर्स. व्हेन स्पिरिट वीप्स, हो सकता है आपका जिस्म नहीं रो रहा, दैट्स अंडर कंट्रोल, बट आपका स्पिरिट रो रही है. योर स्पिरिट वीप्स. When your spirit is weeping, what you feel is heaviness and burden. आप क्या महसूस करेंगे? Heaviness, दबाव, बोझ. बहुत से लोग कहते हैं कि मैं अपनी जिंदगी में बोझ महसूस करता हूं, मैं हमेशा दबाव के नीचे रहता हूं, मैं मेरे ज़हन पे एक दबाव है, मेरे कंधों पे एक दबाव है और मैं एक बर्डन के नीचे रहता हूं और मैं बड़ी हैप्पीनेस अपनी जिंदगी में फील करता हूं. एंड सम टाइम्स दे डोंट अंडरस्टैंड व्हाट इज हैपनिंग. सो क्या हो रहा है? योर स्पिरिट इज बर्डन. योर स्पिरिट इज बर्डन. आई बोझ से दबे हुए लोगों, मेरी जान क्यों गिरी जाती है? तू अंदर ही अंदर क्यों बेचैन है? So there is weeping of the body, Ansu. Then there is weeping of the spirit. और उसका sign क्या है? Heaviness, the bow, burden, both. Number three, there is weeping of the soul. जान, sometimes जो आपकी जान है, उसमें गम का एक्सप्रेशन है, उसमें रोने का एक्सप्रेशन है और वो कैसे बाहर निकलेगा? किस फॉर्म में? डिप्रेशन. सो देयर आर मेनी मेनी पीपल इन द चर्च जो डिप्रेशन का शिकार है और समझ नहीं पा रहे ये डिप्रेशन क्यों है हमारी जिंदगी में. योर सोल इज वीपिंग. प्रॉब्लम क्या है? देयर इज द वीपिंग इन द सोल. So I मेरी जान क्यों गिरी जाती है? तो अंदर ही अंदर क्यों बेचैन है? दूसरा साइन क्या है? बेचैन. You are not satisfied anywhere. Nothing is going to satisfy. आप सोचते हैं मुझे ये मिल जाए तो maybe मेरी बेचैनी खत्म हो जाए, maybe मुझे सैलरी मिल जाए, maybe ये चीज मुझे मिल जाए, ये अपॉर्चुनिटी मुझे मिल जाए, maybe ये पोजीशन मुझे मिल जाए तो मेरी बेचैनी या डिप्रेशन दूर हो जाएगा. लेकिन वो नहीं है. अनलेस यू टीच योर स्पिरिट एंड योर सोल हाउ टू ओवरकम रोने पे या इस कंडीशन पे कैसे गालब पाना.
इससे पहले कि हम ये सीखें कि हमने इस हालत पे कैसे गालिब आना है, हम ये सीख रहे हैं इसकी वजह क्या है। वीपिंग की वजह चाहे वो बॉडी की है, सोल की है, स्पिरिट की है, पहला रीजन जो हम देख रहे हैं वो क्या है? लॉस, एक्सपीरियंस ऑफ लॉस, एक्सप्रेशन ऑफ लॉस। और कोई भी इंसान आज का ऐसा नहीं है जिसकी जिंदगी में ये जो एक्सपीरियंस है, नुकसान का जो एक्सपीरियंस है वो ना हो। जब मैं नुकसान की बात कर रहा हूं इसका मतलब है कीमती नुकसान। व्हेन यू हैव लॉस्ट समथिंग, व्हेन यू हैव लॉस्ट अ फैमिली मेंबर, व्हेन यू हैव लॉस्ट अ गुड जॉब, व्हेन यू हैव लॉस्ट समथिंग व्हिच वाज वेरी प्रेशियस, मेबी एक चीज आपके लिए कीमती है और शायद दूसरे के लिए कीमती नहीं है। इसलिए आपका रिएक्शन होगा और दूसरे बंदे का अपना जो है वो रिएक्शन होगा। सो किस वजह से ये रवैये हमारी जिंदगी में आ जाते हैं कि समवेयर हमारे हमारी लाइफ में बैकग्राउंड में किसी किस्म के शदीद नुकसान का एक्सपीरियंस और हम उसे ओवरकम कर सकते हैं। जब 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 आप सिचुएशन फेस करते हैं आप उसको जीरो जीरो तक नहीं ले आते हैं, उसको डील करें, अपने उस प्रॉब्लम के साथ डील करें, उस एक्सप्रेशन या जिस कंडीशन में से आप गुजरे हैं उसके साथ डील करें। जब आप नहीं करेंगे और आप उसको वैसे ही छोड़ देंगे, आप उसको सेटल नहीं करेंगे और उसको वैसे छोड़ देंगे, लेटर ऑन वो ही वाक्य कुछ सालों के बाद आपकी जिंदगी में हैवीनेस, बर्डन, डिप्रेशन और बहुत सी बीमारियां क्रिएट करेंगे। इट कैन कम इन द फॉर्म ऑफ ब्लड प्रेशर, डायबिटीज या किसी और फॉर्म। दूसरी बात कि वाई बीबी यह एक्सप्रेशन में क्यों जाता है? जब वो ये समझते हैं और सोच लेते हैं या जान लेते हैं या देखते हैं कि जो मेरी जिंदगी के हालात हैं, नाउ दे कैन नॉट बी फिक्स। हालात दुरुस्त नहीं हो सकते। मे बी अब सोच रहे हैं कि फलां बंदा मेरी फैमिली में, अब ये दुरुस्त नहीं हो सकते, अब हमारी हालत ठीक नहीं हो सकती है, हमारे हालात ठीक नहीं हो सकते। दिस थिंग कैन नॉट बी फिक्स, माय फैमिली रिलेशनशिप कैन नॉट बी फिक्स। जब आप ये सोचते हैं कि चीजें रिपेयर नहीं हो सकती हैं, वो उससे बियॉन्ड गुजर गई, यू कैन नॉट सेटल द थिंग्स। मे बी वो आपके प्लान्स थे या आपके वो रिश्ते थे या आपकी वो फैमिली लाइफ थी, वो स्कैटर हो गए और आप ये समझते हैं कि हालात मेरे हाथ से निकल गए हैं और वो फिक्स नहीं हो सकते हैं। तो इट कैन कॉज टीयर्स इन योर लाइफ, पेन एंड डिप्रेशन। जैसे मरियम मगदलीनी ये सोच रही है कि खुदा यीशु मसीह जिस कंडीशन में जा चुके हैं वहां से वापस नहीं आ सकते। लेकिन मरियम को एक तब्दीली की जरूरत थी और मरियम को एक तजर्बे की जरूरत थी और वो ये कि यीशु मसीह चीजों को वापस ला सकते हैं, वो जिंदगी को वापस ला सकते हैं और यीशु मसीह आपकी फैमिली को फिक्स कर सकते हैं, यीशु मसीह आपके हालात को फिक्स कर सकते हैं, यीशु मसीह आपके प्लान्स को, आपके रिलेशनशिप्स को, आपके बच्चों को दोबारा से फिक्स कर सकते हैं। This is what is meant by resurrection. इसका मतलब है, इसका मतलब है यीशु मसीह का जी उठना। इस तजर्बे का मतलब है हमारी जिंदगी में यीशु मसीह का जी उठना कि जब हम अपनी जिंदगी की नाउम्मीदी की गहराइयों में चले जाते हैं और सोचते हैं कि हमारे लिए कोई उम्मीद नहीं है, वहां पर भी आपके लिए उम्मीद मौजूद है और वो ये है कि यीशु मसीह जी उठना। And he can do everything for you. और ये याद रखें, जो भी आपका नुकसान है खुदा कभी भी आपका नुकसान जो है वो पूरा नहीं करता है, बल्कि खुदा हमेशा जो भी आपका नुकसान हुआ है उससे बढ़कर आप करता है, चाहे वो किसी भी
इसका ये मतलब नहीं कि आपके में भी 10,000 रुपए का लॉस हुआ है तो खुदा आपको 60,000 रुपए वापस कर सके। द पॉइंट इज द प्रिंसिपल इज खुदा ने यीशु मसीह की जो रेजरेक्शन पावर है और जो एक्सपीरियंस है वो आपके नुकसान को पूरा करेगा, ना सिर्फ नुकसान को पूरा करेगा बल्कि उससे बढ़कर आपको देगा, चाहे वो किसी भी फॉर्म का चॉइस जो है, फॉर्म की जो चॉइस है वो खुदा ने यीशु मसीह की, लेकिन जो मेयर है वो ये है कि जो भी आप बेस हुआ है खुदा उससे बढ़कर आपको देगा। हालेलुया। नंबर 3, व्हाई पीपल वीक एंड व्हाई दे आर वीक एंड व्हाई दे आर इन डिप्रेशन व्हेन दे द होप योर होप इज शैटर्ड। जब आप उम्मीदें बढ़ जाती है, जब आप जैसे सोचा था वैसे नहीं होता। मे बी जब आप 20 में थे, जब आप 30 में थे, जब आप यंगर थे तो आप ये सोचते थे मेरी जिंदगी ऐसी होगी, मेरी फैमिली लाइफ ऐसी होगी, मेरी बीवी ऐसी होगी, मेरा शौहर ऐसे होगा और हम ऐसे जिंदगी बसर करेंगे। मे बी इट डिडंट हैपन, ऐसे नहीं हुआ। मे बी आप जैसे बाइबल में लिखा है उम्मीद का बार बार आना हड्डियों को सुखा डालता सुखा दे। मे बी आप कुछ जाहिर और ड्रीम्स भी आप जिंदगी लेकिन आप उनको हासिल नहीं कर सकते। एंड नाउ यू आर थिंकिंग मे बी आप लाइफ या उस स्टेज पे हैं, आप सोचते हैं कि नाउ आई एम नो होप, ऑल माय होप्स आर शैटर्ड, एवरीथिंग इज ड्रिफ्टिंग अवे। मे बी आप ये फील हो रहा है जो आपके हाथ में है वो रेत है। All you have in your hand is sand and it's a sinking sand. और आप सब जानते हैं कि रेत को हाथ में जो बंद करना है वो बहुत मुश्किल है। आप उसको मिट्टी में बंद नहीं कर सकते, because sand sinks, वो आपके हाथों में से वो गिरती चली जाएगी। तो कुछ लोगों की जिंदगी ऐसी है, कुछ लोगों की जो मैरिटल लाइफ है, दोबारा जिंदगी ऐसी है जैसे रेत हाथों में से निकल रही है। और जब उम्मीद आपकी जिंदगी में से खत्म हो जाती है उसके रिएक्शन में जो आप जिंदगी में बिल्ड होगा, बिल्डअप होगा, दैट इज कंफ्यूजन, एंगर, बिटरनेस, हेट्रेड और आप अपनी जिंदगी किसी और डायरेक्शन में चाहते हैं। अब आप जिंदगी किसी और डायरेक्शन में है तो आपकी जो जिंदगी है, जो पर्सनैलिटी है, आपकी जो बीइंग है, उन्हें कई डायरेक्शन में पुल किया जाता है। अब आपको खुद नहीं पता चल रहा कि मेरी अपनी जो पर्सनैलिटी है वो क्या। But we have to understand. ये मरियम की एक कंडीशन थी। अब उसकी जिंदगी में कोई उम्मीद बाकी नहीं थी। जो बंदा उससे मिल रहा है वो एक चीज पूछ रही है कि where is the dead body? फरिश्तों से वो पूछ रही है somebody has stolen the body of Christ। Even Christ उसको मिले हैं तो उससे क्या क्वेश्चन कर रही है, अगर तुमने उसे कहीं रखा है तो मुझे बता दे। There is no hope. अब उसके लिए कोई उम्मीद नहीं है, जिसकी वजह से उसकी जिंदगी में कंफ्यूजन है, एंगर है, पेन है, बिटरनेस है। कई दफा ये सारी चीजें आपकी जिंदगी में होती है। यू आर बिटर अगेंस्ट योर हस्बैंड, अगेंस्ट योर वाइफ, एंगर है, रिएक्शन है, कंफ्यूजन है, लेकिन आपको समझ नहीं आ रही इसकी वजह क्या है। इसकी एक वजह ये हो सकती है आप ना उम्मीदी का शिकार। Problem is not with your wife. Problem is not with your husband. Problem आपके पास्टर के साथ नहीं है। Problem आपके रिश्तेदारों के साथ नहीं है। अगर ये रवैया हमारी जिंदगी में है तो हमारी प्रॉब्लम ये है कि हम नाउमीदी का शिकार। ये नाउमीदी के रिएक्शन है। इसमें कोई आपकी मदद नहीं कर सकता है, कोई दुआ आपकी मदद नहीं कर सकती है। अगर आप अपने आप को नाउमीदी में के गड़े में से बाहर नहीं निकालेंगे तो कोई भी आपको बाहर नहीं निकाल सकता, क्योंकि हम निकलना नहीं चाहते। और अगर आप निकलना चाहते हैं तो किसी को भी आपकी मदद करने की जरूरत नहीं है। यीशु मसीह मौजूद है कि आप इस कब्र में से बाहर निकल।
اس ناؤ بیتی کی قبر میں سے آپ کو باہر نکالنے کے لیے کسی دعا یا کسی پاس کی ہیلپ کی ضرورت نہیں ہے۔ خدا یسوع مسیح کا ہاتھ کافی ہے کہ وہ آپ کو اس ناؤ بیتی کی قبر میں سے نکال سکے۔ سو ہینگ آن ود جیسس۔ اگر یسوع مسیح جی ہوتا ہے آپ کی زندگی میں امید موجود ہے، حالات بدل جائیں گے۔ اگر آپ بدل جائیں گے تو حالات بدل جائیں گے۔ اگر آپ بدل سکتے ہیں تو دوسری زندگیاں بدل سکتی ہیں۔ اگر آپ اپنی سوچ بدل سکتے ہیں، اگر آپ اپنا رویہ بدل سکتے ہیں تو آپ کی زندگی بہت جلد تاریکی میں سے نکل کر روشنی میں داخل ہو جائے گی۔ نمبر فور، وائی پیپل آر ویپنگ ٹوڈے۔ ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ لوگ اپنے گھر جو ہیں، اپنی زندگیاں جو ہیں وہ ریت کی تعمیر کر رہے ہیں۔ پیپل بلڈ دیئر لائف آن سینڈ۔ لوگ اپنے گھر ریت کی تعمیر کرتے ہیں، لوگ اپنے بزنس کو ریت پہ تعمیر کرتے ہیں، لوگ اپنے ازدواجی زندگیوں کو ریت پہ تعمیر کرتے ہیں، اور جو بھی گھر ریت پہ تعمیر ہوگا ایک دن وہ برباد ہو جائے گا۔ جب آزمائش کی آندھیاں چلیں گی تو پھر آپ کا جو گھر ہے یا فیملی ہے یا ازدواجی رشتہ ہے وہ سٹینڈ نہیں کرے گا۔ اور اس کا کیا مطلب ہے کہ ہم ریت پہ تعمیر کرتے ہیں؟ اس کا مطلب ہے ہماری زندگی میں خدا کا جو وجود ہے وہ مائنس ہے، خدا موجود نہیں ہے۔ اگر خدا کی زندگی میں موجود ہے تو میرا چٹان بھی بلڈ اپ ریت پہ نہیں کر رہا ہے، جو خدا یسوع مسیح زمانوں کی چٹان ہے۔ This means you have no respect for God, you have no value for God, you have no time for God, you have no faith for God، اور خدا کے لیے کوئی قربانی آپ کی زندگی میں نہیں ہے، آپ ریت پہ کر کر میر کر رہا ہے۔ اگر آپ کا گھر چٹان پہ ہے، یسوع مسیح جو زمانوں کی چٹان ہے، پھر آپ کو کسی قسم کی پریشانی کی یا فکر کی ضرورت نہیں۔ کسی کا بیہیویئر آپ کے ساتھ صحیح نہیں ہے، کوئی آپ کو اسپیل کر رہا ہے، کوئی رشتے دار آپ کے اگینسٹ ہیں، کوئی اور آپ کو کال پل کر رہا ہے، جاب پلیس پہ میں بھی آپ کو کال پل فیس کر رہا ہے، لیکن آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ آپ کی زندگی چٹان پہ بنی ہوئی ہے۔ آپ نا امیدی کے عالم میں نہیں رہتے ہیں، آپ یسوع مسیح پہ بلڈ اپ ہو رہے ہیں، اور یہ وہ یسوع مسیح ہے جو ان چیزوں کو ایسے بلا لیتا ہے جو موجود نہیں ہیں، ایسے کہ وہ موجود۔ جب ہم دنیا کے لائف سٹائل کے مطابق زندگی بسر کرتے ہیں تو ہم ریت ہی اپنا گھر بنا رہے ہیں۔ جب ہم صرف جسمانی خواہشات کو خوش کرنے کے لیے زندگیاں بسر کرتے ہیں تو یہ ایسا گھر ہے، یہ زندگی ہے جو ہم ریت پہ بنا رہے ہیں۔ جب آپ کے دل اور دماغ کی دیواروں کے اوپر پریئر اور پریز سپیس دی گئی ہے تو آپ کی زندگی ایسی ہے جیسے آپ ریت پہ زندگیاں بسر کر رہے ہیں۔ جب آپ کے دل میں اور آپ کے ذہن میں نہ دعا ہے نہ پرستش ہے، نہ خداوند کی حمد ہے نہ تعریف ہے، تو آپ گرد گرد آنسو ہیں۔ نمبر فائیو، جب آپ زندگی کے انویزیبل پریزنس میں زندگی بسر کر رہے ہیں، بہت سے لوگ قید نہ ہوتے ہوئے بھی زندگی کی قید، حالات بیماریاں پریشانیاں ایک انویزیبل پریزنس۔ آج چرچ کے بے شمار لوگ ایک انویزیبل پریزنس میں زندگی بسر کر رہے ہیں، جبکہ وہ اس بات سے واقف نہیں ہے کہ جب خداوند یسوع مسیح کی قبر کے سامنے سے وہ پتھر ہٹا دیا گیا تو اس قید کے دروازے بھی آپ کے لیے کھول دیے گئے۔ آپ کہتے تھے لیکن آپ آزاد ہیں، لیکن اس قید سے، قید خانہ سے، اس پرزن سے آپ نے خود باہر آئے۔ مینی مینی پیپل ٹوڈے، جیسے یرمیا نبی کہتے ہیں کہ میں امید کا قیدی ہوں، آئی ایم دی پرزنر آف ہوپ، اور یہ بڑی زبردست سٹیٹمنٹ ہے یرمیا نبی کی، جو انہوں نے انسانوں کے پوائنٹ آف ویو سے ایک بڑے مقاصد کی بات بتائی کہ آج بھی بہت سے لوگ ہیں جو امید کے قیدی ہیں، جو حالات کے قیدی ہیں، جو اپنی زندگی ایسے بسر کر رہے ہیں جیسے وہ ایک
prison. You are living in a prison. आप आजादी भी नहीं कर रहे हैं अपनी जिंदगी में. आप आजादी का सांस भी ले सकते हैं. हर वक्त डिप्रेशन है, ओप्रेशन है आपकी जिंदगी में. हैवीनेस है, बर्डन है, सोचों है, फिक्रें हैं. तुम में से कौन से ऐसा शख्स है जो फिक्र करके अपनी जिंदगी की एक घड़ी भी बड़ा सा. You are living in the invisible prison of your life. Subah, जब आप शीशे में जिस शख्स को देखते हैं, मिरर में आज जिस शख्स को सुबह देखते हैं, वो ये शख्स है जो आज भी अपनी लाइफ में स्ट्रगल कर रहा है. स्ट्रगलिंग विद सेल्फ एस्टीम, स्ट्रगलिंग विद एडिक्शन, स्ट्रगलिंग विद सिन एंड सिकनेस एंड बैड. सुबह जिस चेहरे को आप मिरर में देखते हैं, यानी जब आप अपने आप को देखते हैं, देयर आर मेनी मेनी पीपल इन द चर्च टुडे जो इस प्रिजन में कैद हैं और स्ट्रगल कर रहे हैं. यू आर इन द चर्च बट यू आर आल्सो इन द प्रिजन. आप चर्च में बहुत रेगुलर हैं, लेकिन उतने ही रेगुलरिटी के साथ आप सजदे भी पीते हैं, आप शराब भी लेते हैं, आप गालियां भी दे लेते हैं, आप सब कुछ कर लेते हैं, आप सब सब्जों में रेगुलर हैं. बहुत से लोग बीवी को मारने पीटने में भी रेगुलर हैं, वो चर्च में भी रेगुलर हैं, वो दुआओं में भी रेगुलर हैं, आप हर चीज में रेगुलर हैं. और सुबह जब आप अपना चेहरा उस शीशे की अपने शीशे में देखते हैं, तो आपको ऐसा शख्स नजर आता है जो स्ट्रगल कर रहा है. उस चिड़िया की तरह है जो उस कबूतर की तरह है, उस परिंदे की तरह है जो उस केज में है लेकिन बाहर निकलना चाहता है, क्योंकि लेकिन उसकी डायरेक्शन उल्टी है. दरवाजा खुला है, वो सुनने से बाहर नहीं आना चाहता है, वो सलाखों में से बाहर आना चाहता है, क्योंकि उसे यीशु मसीह के जी उठने का एक्सपीरियंस नहीं हुआ. जिसे बेटा आजाद करे वो फिर हकीकत दोबारा गुलामी के जूए में ना चाहे. अगर आप अपने आप को चेंज नहीं करेंगे, आपके हालात कभी ठीक नहीं होंगे, आपके रवैये कभी ठीक नहीं होंगे, जब तक आप अपने आप को चेंज नहीं करेंगे. यू आर लिविंग, आप एक पिंजरे में जिंदगी बसर कर रहे हैं, ना उम्मीदी के पिंजरे में, आंसुओं के पिंजरे में, मायूसी के पिंजरे में, उस रेत के टीलों पे आपने अपना घर बना लिया है, जहां पे आपके लिए कोई उम्मीद नहीं है. Maybe your children have taken a different path. Maybe your bodies are longing for healing and deliverance. Maybe आप बीमारी के केज में हैं. Maybe आप और परेशानियों के केज में हैं, पिंजरे में हैं. Maybe आप यार हाई का शिकार हैं. But the point is, आज number one, आज आज आपको तब्दीली की जरूरत है. Number two, आज आज आपको एक experience की जरूरत है. आप बगैर उम्मीद के नहीं हैं, यीशु मसीह आपके साथ है. आप अकेले नहीं हैं, यीशु मसीह आपके साथ है. आप किसी पिंजरे में कैद नहीं हैं, बल्कि आप आसमानों पे रहने के लिए आजाद कर दिए गए हैं. अभी आपका काम है कि अपने आप को चेंज कर सके. कुछ लोगों के अज़दवाजी रिश्ते अपनी जिंदगी अपने उस कनेक्टिंग पॉइंट के एंड पे पहुंच चुके हैं. बिलीव मी, कोई आपके शादी के रिश्ते को बचा नहीं सकता है अगर आप उसको नहीं बचाना चाहते. अगर आप नई सुलह करना चाहते हैं, अगर आप आप नहीं करना चाहते हैं, अगर आप तब्दील होना नहीं चाहते हैं, कोई आपको तब्दील नहीं कर सकता. कोई आपके हालात तब्दील नहीं कर सकता. Sometimes we Christians we play nonsense. We behave nonsense. We pray nonsense. कैसे कि वो काम जो हमें खुद करने चाहिए, हम दूसरों से कहते हैं या हम खुदा से एक्सपेक्ट करते हैं खुदा हमारी जिंदगी में वो काम करे. मसाल के तौर पर सुलह करनी है, उसके लिए दुआ की जरूरत है. यू गो एंड यू रिकंसाइल. अगर माफ करने की जरूरत है तो इसके लिए कोई 45 रोजे रखने की जरूरत नहीं है. कुछ आपको 15 उल्टो पालकियां लगाने की जरूरत नहीं है. माफ करने से इसलिए डू इट. बट प्रॉब्लम क्यों फील हो रही है आपको? माफ करने में क्यों प्रॉब्लम फील हो रही है? सुलह करने में क्यों प्रॉब्लम फील हो रही है? प्रॉब्लम यह है आपकी जिंदगी की तब्दील हुई.
आपको रेजोल्यूशन चेक से भी रिस्क नहीं हुआ अभी तक आपने ये अंडरस्टैंड नहीं किया कि इंसान की हद जो है वो कब्र तक नहीं है, इंसान जो है वो आसमानों में प्रवास करने के लिए बनाया गया है। हालेलुया, देयर इज होप फॉर यू, आपके लिए उम्मीद है। और वो उम्मीद क्या है? व्हाई आर यू वेटिंग? देयर इज होप फॉर यू, आपके लिए उम्मीद है। और वो उम्मीद एक नाम, वो उम्मीद क्या है? एक नाम है, वो उम्मीद एक शख्स है, आपके लिए एक उम्मीद है, और वो जो तब्दील कर देता है, जो नया बना देता है। नंबर सिक्स, आज लोग इसलिए भी पेन में हैं, प्रॉब्लम में हैं, रोते हैं, मे बी जो आप जाहिर करते थे वो आप नहीं, जो ब्लेसिंग या पोजीशन, जो आप चाहते थे वो आपको नहीं मिला, मे बी मेहनत आपने की, आप सर्व करते थे, आप क्वालिफाई करते थे, ये ताज आपको मिले, ये पोजीशन आपको मिले, ये रुतबा आपको मिले, ये ओहदा आपको मिले, मे बी आप सर्व करते थे, मे बी आप क्वालिफाई करते थे, आप इस काबिल थे और हैं कि वो आपको मिले, लेकिन समहाउ किसी और वजह से, किसी भी वजह से समबडी एल्स टेक्स योर फ्रॉम, कोई और आप जगह ले जाता है, कोई और भी आपका ग्राउंड ले जाता है, और आप सोचते हैं आप उस वजह से डिप्रेशन का शिकार हैं, आप डाउन हैं कि ये मेरा हक था, मुझे क्यों नहीं मिला, लेकिन आप ये याद याद ये बाइबल प्रिंसिपल याद याद जब आपको आपका हक नहीं मिलता है, जो आपको मिलना चाहिए वो नहीं मिला, जब आपको पोजीशन मिलनी चाहिए वो नहीं मिली, जब आपको प्रमोशन मिलनी चाहिए लेकिन कोई दबा गया है वो आपको नहीं मिली है, आज जब आपको क्राउन नहीं मिला है कोई याद याद इसका ये मतलब नहीं है कि वो आपको कभी नहीं मिलेगा, इसका मतलब यह है कि बहुत जल्द व्हेन गॉड इज गोइंग टू मूव, बहुत जल्द जब खुदा जिंदगी में मूव करेगा, जब खुदा के हालात में मूव करेगा, जब खुदा आपके लिए मूव करेगा, वो सिर्फ आपको आपका क्राउन वापस नहीं करेगा, वो आपको सिर्फ आपका पोजीशन नहीं देगा, बल्कि खुदा आपको उसका डबल देगा, ही विल गिव यू डबल फॉर योर जर्नी, दिस इज द चेंज which you have bring in your life, कोई बात नहीं, ये आज की चीज मुझे नहीं मिली है, लेकिन मेरा ही ईमान है कल या परसों इससे डबल हो जाएगा। हालेलुया, ये चेंज हमने अपने जिंदगी में लाना है कि ये चीज मुझे मिलनी चाहिए थी, ये चीज मुझे मिल सकती थी, खुदा मुझे दे सकता था, लेकिन खुदा मुझे नहीं दी, क्योंकि कुछ वक्त के बाद खुदा मुझे इससे बेहतर और इससे डबल दे दिया। हालेलुया, सो दैट इज नॉट योर लॉस, दैट नॉट योर एंड, दैट नॉट योर ग्रेव, खुदा उससे ज्यादा आप देना चाहते और देगा, इफ यू स्ले गॉड ही विल गिव यू, मरियम मगदलीनी मुर्दा यीशु को ढूंढ रही थी, लेकिन उसे जो यीशु मिला वो उसके एक्सपेक्टेशन से भी बियॉन्ड था, उसे जिंदा यीशु, तू जिंदा को मुर्दों में क्यों ढूंढ, जो पोजीशन दुनिया आपको देती है या खुशी या व्हाटएवर दुनिया आपको देती है उसके बरक्स के बदले में जो यीशु मसीह आपको देगा, दैट विल बी ब्राइटर ग्रेटर, और वो उससे डबल प्रोपोर्शन में आपको देगा। नंबर 7 और आखिरी बात, वी वीप एंड वी क्राई एंड वी आर डिप्रेस्ड, जब हम कुछ ऐसे लोगों को देखते हैं जो हमारे बड़े अजीज हैं या जिनसे हम प्यार करते हैं, जो पेन या ट्रबल में हैं, लेकिन हम उनकी हेल्प हेल्प समहाउ वो एक ऐसे स्टेज में हैं या ऐसे सिचुएशन में हैं कि यू कांट हेल्प, और उनकी वजह से भी आपकी जिंदगी में गम परेशानी आंसू फिक्रमंदी हो सकती है। When you see someone broken, someone very very ill, जब आप वो fix नहीं कर सकते हैं, उसकी help नहीं कर सकते हैं,
तो आप अपनी जिंदगी में वो पेन फील कर सकते हैं। और जब आप ये भी देख रहे हैं कि खुदा का भी हेल्प है, इट कैन कॉज पेन एंड टीयर्स इन योर लाइफ, बट हैंग ऑन, जस्ट कीप ऑन प्रेइंग, दुआ करते रहें, उम्मीद रखते, थिंक पॉजिटिवली, एक्ट पॉजिटिवली, हैव अ पॉजिटिव फेथ। खुदा आपकी दुआओं के वसीले से और खुदा आपके ईमान के वसीले से उस जिंदगी तक पहुंच सकते हैं। वो चार दोस्त उस दोस्त को लेकर आए खुदा यीशु मसीह के पास, उन दोस्तों के ईमान की वजह से भी खुदा ने उस बंदे को शिफा दी। सो मरियम की जिंदगी में एक चेंज की जरूरत है, और वो खुदा से बातें कर रही थी। क्या समझ कर, बागबान समझ कर, अगर तुमने उसे कहीं रखा है तो मुझे बता, पढ़े जरा 14:13। उन्होंने उससे कहा, ऐ औरत तू क्यों रोती है? उसने उनसे कहा, इसलिए कि मेरे खुदावंद को उठा ले गए हैं और मालूम नहीं कि उसे कहां रखा है। ये कह कर वो पीछे फिरी और यीशु को खड़े देखा और ना पहचाना कि ये यीशु है। यीशु ने उससे कहा, औरत तू रोती है, किसको ढूंढती है? उसने बागबान समझकर उससे कहा, मियां, अगर तुमने उसे यहां से उठाया हो तो मुझे मुझे बता दे कि उसे कहां रखा है, ताकि मैं उसे ले जाऊं। 16वीं आयत। यीशु ने उससे कहा, मरियम। उसने मुड़कर उससे इब्रानी में कहा, रब्बूनी, मरियम की जिंदगी में एक प्रोसेस हो रहा है, एंड शी इज लुकिंग फॉर समथिंग। उसकी उम्मीदें जा रही हैं। शी इज लुकिंग फॉर अ लॉस्ट, शी इज लुकिंग फॉर अ डेड बॉडी। अब खुदावंद यीशु मसीह को वो देखते हैं, लेकिन उसने पहचाना नहीं खुदावंद यीशु मसीह। अब वो खुदावंद यीशु मसीह से गुफ्तगू कर रहे हैं, लेकिन फिर भी उसने खुदावंद यीशु मसीह को नहीं पहचाना कि ये खुदावंद यीशु मसीह है। 16वीं आयत। यीशु ने उससे कहा, मेरी मरियम। तो फिर क्या हुआ? उसने फौरन पहले नहीं पहचाना, देखा नहीं पहचाना, सुना बात की लेकिन नहीं पहचाना। और अब खुदावंद ने क्या किया? मरियम। उसने मुड़कर उसे इब्रानी जुबान में कहा, रब्बूनी, यानी आए। कैसे पहचाना मरियम ने खुदावंद यीशु मसीह से? जब मरियम का नाम लिया। So you need to know this. आप जिस कंडीशन में हैं, आप जिस भी नाउमीदी में हैं, खुदावंद यीशु मसीह आपके नाम को जानता है। और जब वो आपका नाम लेकर आराम करते हैं, और आपका नाम लेकर जब खुदावंद यीशु मसीह आपसे बात करते हैं, ये आपकी जिंदगी का सबसे बड़ा रूहानी एक्सपीरियंस। ओल्ड टेस्टामेंट में लिखा है, खुदावंद खुदावंद मानता है कि मैंने तुम्हारी छवि हथेलियों पर बना रखी है। वो एक पिक्चर की बात कर रहे हैं, लेकिन न्यू टेस्टामेंट में खुदावंद यीशु मसीह ये फरमाते हैं कि मैं भेड़ों को नाम बना हूं और मेरी भेड़े मेरी आवाज सुनती हैं। दिस इज द वर्ड, जब उन्होंने नाम लिया एक भेड़ का, मरियम, तो उस भेड़ ने उसे पहचाना। पहले देखा लेकिन नहीं पहचान सकी, गुफ्तगू हुई लेकिन ना पहचान सकी। फिर खुदावंद ने उस जवान ने अपनी भेड़ का नाम दिया। क्या नाम था उनका? मरियम, और मेरी भेड़े मेरी आवाज सुनती। आप इस सारी नाउमीदियों में, परेशानियों में, स्ट्रगल्स में, पेन्स में, वीपिंग्स में, आप ये याद रखें, गॉड नोज यू बाय योर नेम। और जब आप इस चीज के लिए विलिंग हैं कि आप अपने आप को तब्दील करना चाहते हैं और अपने रूप से दुनिया को देखना चाहते हैं, हालात को देखना चाहते हैं, तो ये बड़ा एक्सपीरियंस आपकी जिंदगी में होगा जब खुदावंद यीशु मसीह आपको नाम लेकर बुलाएगा।
آئی ساؤل تو مجھے کیوں ستاتا ہے؟ میں نے بہت سے لوگوں کے سپیریچول ایکسپیرینس سنے ہیں، خدا نے مجھے خدمت کے لیے بلایا، میں ان سے پوچھتا ہوں کیا کیا خدا نے یہ کہا کہ میں تجھے بہت بڑا خادم بناؤں گا اور تجھے اپنے جلال کے لیے استعمال کروں گا، خدا نے مجھے یہ کہا کہ میں تیرے تھرو یہ کروں گا، بڑے بڑے چرچ بناؤں گا، فلاں چیز کروں گا، اور بلیو می 99.9% جب میں نے لوگوں سے اس تعلق سے سنا خدا نے ان سے کیا بات کی ہے، کیا نبوت کی ہے، their name was never mentioned، انہیں یہ تجربہ نہیں ہے خدا یسوع مسیح ان کا نام دینا، یہ بہت زبردست ایکسپیرینس ہے آپ کی زندگی میں، اور یہ بھی ایک ایسا سنگلر ایکسپیرینس ہے جس نے مریم کو چینج کر دیا، ناؤ میری از اے ڈیفرنٹ تھنگ، اولڈ میری اب جاتی رہی، اب ہم ایک نئی مریم کو دیکھتے ہیں، اور اس نے فوراً پہچانا آئے ربونی، اس نے پہچان لیا دس از مائی جیزس، دس از مائی سیویئر، دس از مائی ہیلپر، ہی از مائی ریڈیمر، ہی از مائی ایوری تھنگ، ہی از مائی ریسٹورر، بحال کرنے والا ہے، یہی تو زندگی دینے والا ہے، یہی تو چیزوں کو نیا بنانے والا ہے، خدا سے کہیں خدا مجھے نام لے کر بلا، تو مجھے پکار میں تجھے جواب، اٹس ا ہائر ایکسپیرینس، آپ نے باز سے نہ کہہ دیا نیکسٹ ٹائم جب آپ مجھے بتائیں خدا نے میرا نام لے کر، اف یو ریلی ٹیکس یور نیم نو اٹس ا گریٹ، اس کے بغیر بھی بڑی بات ہے، لیکن اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ چینج جو آپ کی زندگی میں آنا چاہیے وہ آنا شروع ہو گیا ہے، جب خداوند یسوع مسیح نے یہ کہا کہ آئے ساؤل تو مجھے کیوں ستاتا ہے، ایک بندہ جو چرچ کو ختم کرنے والا تھا، پرسیکیوٹر تھا چرچ کا، وہ اگلے ہی لمحے چرچ کو بنانے والا بن گیا، یہ تبدیلی کیسے آئی؟ نام لینے سے، پترس شماؤں کیا تو میرے برے چرائے گا، شماؤں کیا تو میری بھیڑیں چرائے گا، اور شماؤں نے کیا کیا، وہ رو دی، شماؤں کا ریئیکشن کیا ہے، تین مرتبہ اس نے مسیح کا انکار کیا، مسیح نے تین دفعہ اسے پوچھا شماؤں کیا تو میری بھیڑیں چرائے گا، تو پیٹر کا پہلا ریسپانس کیا ہے، وہ رو دیا، ہاں خدا تو سب جانتا ہے، تو جانتا ہے کہ at that time I was an old Peter but now I am a new Peter، نام لینا بہت امپورٹنٹ، یہ آپ کی ساری زندگی کو آپ میں یہ ڈیوائن سینس پیدا ہوتی ہے کہ جو ڈیوینٹی ہے، جو ٹرینٹی ہے، وہ کوئی انتظام میں نہیں یا مجھ سے کئی میلوں دور نہیں، اور ہمارا کوئی ریلیشن شپ آپس میں کوئی ایبسٹریکٹ ریلیشن شپ نہیں ہے، میں جب اس کا نام لے کر اس کو بلاتا ہوں، اس کا نام ہے خدا یسوع مسیح، تو وہ بھی میرے نام کو جانتا ہے اور میرا نام لے کر مجھے بلاتا ہے، ہللویہ، میں اپنے بھیڑوں کو نام نام جانتا ہوں، اس نے مریم سے یہ نہیں کہا تو یا تم یا کوئی پرو نام یوز نہیں کیا، خدا نے یسوع مسیح نے مریم کا نام لیا اور کچھ نہیں کہا اس کے علاوہ میری، اور انہوں نے فوراً پہچانا یہ کون ہے، خداوند یسوع، and what happened، ایک نینو سیکنڈ میں مریم کی ساری زندگی جو ہے وہ تبدیل ہو جاتی ہے، یہ چینج خدا آپ کی زندگی میں لانا چاہتا ہے، جب آپ حالات کو اپنی نظر سے نہ دیکھیں، جب آپ حالات کو جی اٹھے یسوع کی نظر سے، ہللویہ، آخری دو باتیں، نمبر ون، پیپل تھنک دا وے دے لائک، چاہے آپ اس بات کو سمجھتے ہیں یا نہیں سمجھتے ہیں، جانتے ہیں یا نہیں جانتے ہیں، لیکن پرنسپل کیا ہے، آپ ویسے ہی سوچتے ہیں جیسے آپ سوچنا چاہتے ہیں، مریم یہ سوچ کیا تھی یسوع مسیح قبر میں، اور کوئی اسے کنوینس نہیں کر پا رہا کہ وہ قبر میں نہیں ہے، وہ جی اٹھا ہے، اس کی سوچ بھی چینج ہو رہی ہے، لیکن جب اسے یہ مقاصد ملتا ہے یسوع مسیح جی اٹھا ہے، اس کی سوچ جو ہے وہ چینج ہو جاتا ہے،
The point is, you think because you like what you think. लेकिन दूसरी बात जो इससे भी इंपॉर्टेंट बात है वो ये है पीपल लिव द वे दे वांट टू लिव. अब समझ रहे हैं मेरी बात. जिस तरह की आप अपनी जिंदगी बसर करना चाहते हैं आप चाहते हैं अब वैसे ये आप क्या भी बढ़. इफ यू आर रूड एंड एरोगेंट अगर आप बदतमीजी रूडनेस एरोगेंस और इस किस्म की जिंदगी बसर करना चाहते हैं अब सबके साथ ऐसे. अगर आप अच्छी जिंदगी जिसमें जेंटलनेस काइंडनेस मेहरबानी और केयर शामिल है ऐसी जिंदगी बसर करना चाहेंगे ये आपकी अपनी मर्जी. द वे यू आर लिविंग इज बिकॉज यू वांट टू लिव दैट. आप जिस तरह की जिंदगी गुजार रहे हैं आप उस तरह की खुद गुजार अपनी मर्जी से गुजार. आप अपने मां बाप की केयर नहीं कर रहे ये आप क्या मर्जी. आप अपनी फैमिली केयर नहीं कर रहे ये आप क्या अपनी मर्जी. आप सुलह नहीं कर रहे अपने फैमिली में ये आप क्या अपनी मर्जी. आप अपने रवैये ठीक नहीं कर रहे ये आप क्या अपनी मर्जी. आप अपनी लैंग्वेज ठीक नहीं कर रहे ये आप क्या अपनी मर्जी. अगर आप किसी मौजज़े का वेट कर रहे हैं वो आपको आदमी बदल देगा तो वो मौजज़ा नहीं आएगा. जो चीज आप खुद कर सकते हैं आप करें अपने से. जो आप कैसे भी अपनी जिंदगी बसर कर रहे हैं अगर आपकी केयरलेस जिंदगी है आप कोई काम टाइम ही नहीं करते हैं ये आप अपनी मर्जी से कर रहे हैं. कुछ शैतान ने आपकी दम तो नहीं पकड़ी यू डू इट योरसेल्फ. अगर आप मिसबिहेव कर रहे हैं गालियां देते हैं नशा कर रहे हैं बदतमीजी कर रहे हैं सिगरेट पीते हैं शराब पीते हैं नुकसान पहुंचा रहे हैं किसी को आप क्या कर रहे हैं. यू आर डूइंग इट बिकॉज़ यू वांट टू. कुछ जाता नहीं आपको मजबूर कर रहा कि आप ऐसा जिंदगी बसर करें. इंसान आप ही बड़ी चीज है. दिस इज योर ओन डिसीजन. अगर आप सेल्फिश होना चाहते हैं रूड होना चाहते हैं इफ यू वांट टू बी बिटर और रिवेंजफुल इफ यू वांट टू बी डिप्रेस्ड एंड सैड नो दिस इज योर ओन चॉइस. इफ यू वांट टू बी लविंग एंड केयरिंग फॉरगिविंग एंड जॉयफुल हैप्पी एंड कंटेंट और विनिंग एंड काइंड तो ये आपकी अपनी मर्जी. कोई जलजला नहीं आपको चेंज करेगा. आप खुद अपने आप को चेंज करें. अगर आप नहीं करेंगे आपके हालात ऐसे गलते चलते रहेंगे. अगर आप अपनी सोच नहीं बदलेंगे आप खुद नुकसान करेंगे. आप पेन और हर्ट में जिंदगी बसर करते रहेंगे. सो किसी से ये एक्सपेक्ट ना करें कोई आएगा कोई फरिश्ता आएगा और आपको तब्दील कर दे. नो यू डू इट योरसेल्फ. आज ही अपने आप को तब्दील करें. आज ही अपने रवैये तब्दील करें. आज ही अपनी सोचों को तब्दील करें. अपने एटीट्यूड को अपने अप्रोच को चेंज करें. अगर आप सुस्त रहना चाहते हैं सारी जिंदगी सुस्त रहेंगे. मेरी दुआएं आपकी स्पीड बढ़ानी देंगे. आप ऐसे रहने ही ऐसे चलते. अगर आप बाइबल नहीं पढ़ना चाहते हैं आपकी अपनी मर्जी. वो दुआ करने से आपने आपको बाइबल सॉफ्टवेयर में दाखिल हो जाएगा आपके अंदर जो बाइबल पढ़ना शुरू करता है. इफ यू डोंट वांट टू प्रे दिस इज योर ओन चॉइस. अगर आप बिहेव नहीं करना चाहते हैं इसी तरह ये आपकी अपनी चॉइस है. अगर आप अच्छे कपड़े नहीं पहनना चाहते हैं ये आपकी अपनी चॉइस है. अगर आप बेहुदा गुफ्तगू करना चाहते हैं ये आपकी अपनी चॉइस है. नहीं चेंज होना चाहते ये आपकी अपनी चॉइस है. चेंज होना चाहते हैं खुदा आपकी मदद के लिए. हालेलुया. ग्रेस असेंबलीज ऑफ पाकिस्तान अ ग्रोइंग नेटवर्क ऑफ चर्चेस. खुदावंद यीशु मसीह ने फरमाया मैं अपनी कलीसिया की बुनियाद इस चट्टान पर रखूंगा और आलम अरमां के दरवाजे इस पर गालिब ना आएंगे. ग्रेस असेंबलीज ऑफ पाकिस्तान रूस से मामूर और तेजी से तरक्की करती हुई कलीसियाएं हैं जिनका मकसद हुक्म आजम की तकमील ईमानदारों की रूहानी नशोनुमा बतनी शिफा
اور عالمگیر کلیسیا کو بالعموم اور کلیسیا پاکستان کو بالخصوص مسیح یسوع کی دوسری آمد کے لیے تیار کرنا ہے۔ ان مقاصد کے حصول کے لیے ایمانداروں تک بائبل کی متوازن اور درست تعلیم پہنچانا انتہائی ضروری ہے۔ گریس اسمبلیز آف پاکستان اس کے لیے مختلف ذرائع بروئے کار لا رہی ہے، جن میں نئی کلیسیائیں قائم کرنا، خادموں کی تربیت کے لیے گریس بائبل انسٹیٹیوٹ، اور خط و خطابت کے ذریعے لے منسٹر بائبل کورس، گریس بائبل سیمینارز، گریس اسکول آف منسٹری اور گریس بائبل پیغامات کا سلسلہ شامل ہے۔ اگر آپ ہم سے رابطہ قائم کرنا چاہتے ہیں تو ہمارا پتہ گریس اسمبلیز آف پاکستان، پوسٹ باکس نمبر 10318 لاہور، پوسٹ کوڈ 54600 پاکستان۔